ध्यान से देख लीजिए इस कफ सिरप को, जिसको पीने की वजह से 11 मासूम बच्चों की मौत हो गई है। वैसे तो ये दवाई दी जाती है बच्चों को ताकि उनका सर्दी जुकाम खांसी ठीक हो सके, लेकिन जब इस दवाई को पीने की वजह से बच्चों की मौत हो गई तो इसकी जांच की गई और टेस्ट में पता चला कि इस दवाई के अंदर खतरनाक केमिकल है, जिसकी वजह से बच्चों की मौत हो गई है। सरकार ने इस दवाई को बैन कर दिया है, वहीं पूरे मामले को लेकर जांच भी की जा रही है। लेकिन अगर आपके घर में इस दवाई का इस्तेमाल होता है तो तुरंत आप भी रोक दीजिए। इसके अलावा अगर आप मेडिकल पर जाते हैं और मेडिकल शॉप वाला आपको ये दवाई देता है, इसका नाम है कोल्ड ड्रिप, तो आप इस दवाई को ना लें। ये आपकी बॉडी को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। इस वीडियो को जितना हो सके उतना लोगों के साथ में शेयर कीजिएगा ताकि बाकी लोग भी जान सके कि ये दवाई नहीं बल्कि जहर है।